तो देखिए फ्रेंड्स, आज मैंने आपके यहाँ पे एक नेक बैंड की प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाया है। इसमें साउंड प्रॉब्लम थी, तो यहाँ पे देखिए अभी मैंने आपको टेस्टिंग करा के दिखाया है। तो आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं, बहुत हल्की आवाज़ आएगी, बट आपको आवाज़ आ रही होगी इसकी, क्योंकि फ्रेंड माइक मैंने इसके पास में नहीं रखा इसलिए। तो यहाँ पे देख लीजिए। सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट करके जरूर बताना आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। तो इसमें देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे दोस्त की है लीड, मतलब ये नेक बैंड, और ये कहीं पे भी कोई भी शॉप वाला रिपेयर नहीं कर रहा था इसको, मतलब उसने सब कहीं पे दिखा लिया, इसको कोई रिपेयर नहीं कर रहा, तो वो मेरे पास लेके आया कि भाई इसको मेरा रिपेयर कर दो। तो मैंने कहा ठीक है भाई। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको भी इसकी वीडियो बना दूं, क्योंकि ये लोकल मार्केट में कोई भी मोबाइल शॉप वाले ये रिपेयर नहीं करते। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को मैं इसको वीडियो बना के बता दूं, और आप लोग भी इसको खुद ही रिपेयर कर सकते हो, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। नहीं, कोई रिपेयर करेगा तो ज्यादा रुपया लेगा। तो देख लीजिए, सबसे पहले मैंने इसको कनेक्ट कर दिया, आपके सामने देख सकते हैं ना यहाँ पे। अब मैं इसको आपको चेक करा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए, मैंने अपनी वीडियो चला दी है। अब मैं आपको यहाँ पे देखिए टेस्ट करा के दिखाता हूँ। तो इसमें देखिए, एक इसमें जो ईयरबड्स, मतलब एक जो लीड है उसमें आवाज आ रही थी, बट एक में नहीं आ रही थी। तो इसकी दूसरी प्रॉब्लम क्या है, इसकी वायर शॉर्ट, क्योंकि आप जब नेक बैंड पहनते हो फ्रेंड्स, ये तनती है, मतलब तान लेते हो, कहीं आप इस तरफ तन गई, इस तरफ तन गई, लेटने पे या बैठने पे, तो इस वजह से इसकी जो वायर है वो शॉर्ट हो जाती है, कोई ना कोई एक वायर। तो उसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको इसको खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए, खोलने के लिए आप चाकू का मदद ले सकते हैं, स्क्रू ड्राइवर की। तो यहाँ पे देख लीजिए, मैं चाकू की मदद से इसको खोल लेता हूँ। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे खुल गई है ना। इसी तरफ की जो प्रॉब्लम है वो खराब है, मतलब इसी तरफ की जो वायर है वो शॉर्ट हो चुकी है। तो देख लीजिए, यहाँ पे देखिए 2 वायर लगी हैं। इसको सबसे पहले आपको मल्टीमीटर या कंटिन्यूटी टेस्टर की मदद से इसको चेक करना होगा। इसमें मतलब इसका जो साउंड खराब है या सही है। अगर ये बताता नहीं है तो इसका मतलब जो वायर है वो शॉर्ट है अभी कहीं पे। तो यहाँ पे देख लीजिए, मल्टीमीटर को मैंने यहाँ पे ले लिया, कंटिन्यूटी पे सेट कर दिया। तो यहाँ पे देखिए बोल रहा। अब इसका फ्रेंड्स, इसमें आपको इसको लगा के देखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं आपको इसके सामने इसको लगाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे नहीं बजेगा, मतलब यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा, क्योंकि फ्रेंड्स ये बज नहीं रहा। बट इसमें उसने एक चीज बताई थी कि मतलब ये वायर को हिलाने पे इसकी जो मतलब लीड है वो बजने लगती है। तो मतलब कि कहीं वायर शॉर्ट है। तो मैंने उसी को चेक करके मैंने इसकी वायर को वहां से काट दिया। लेकिन अभी मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में पूरा। और फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें वीडियो में कोई भी मतलब आपको इस तरह की क्यूरी आती है, आपकी कोई भी प्रॉब्लम, मतलब आपकी कोई और प्रॉब्लम आएगी नेक बैंड में, कोई भी दिक्कत है, तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं उसकी वीडियो आगे जरूर लेके आऊंगा। अगर आपकी कोई सी भी समस्या, बटन खराब है या ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं हो रही है, तो भी आप मुझे कमेंट कर देना, तो आगे मैं उसकी वीडियो लेके जरूर आऊंगा। उससे पहले फ्रेंड देख लीजिए, यहाँ पे मैंने इस वायर को यहाँ पे ताना है। तो फ्रेंड्स, यहीं पे ये दिक्कत दे रही थी, क्योंकि यहीं पे ज्यादातर शॉर्ट होती है, इसी के पास में जहाँ पे मुड़ी रहती है, जहाँ पे निकलती है वायर, यहीं पे ज्यादातर शॉर्ट होती है। तो अभी देखिए, मैं यहाँ पे इसको सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसको हटाता हूँ। यहाँ से जो वायर है ना, मोटा मोटा ब्लू कलर के, इसको हटाता हूँ पहले, तभी इसमें पता चलेगा वायर शॉर्ट है या नहीं है। तो यहाँ पे देखिए, मैंने इसको हटा दिया। ये देखिए, सोल्डरिंग आयरन की मदद से आपको इसको हटाना है। और मैंने फ्रेंड्स इसमें आपको सोल्डरिंग करा के दिखाया कि इस वायर में सोल्डरिंग कैसे होती है। कई लोगों को तो ये पता नहीं है, ये ईयरबड्स की जो ईयरफोन की जो वायर होती है उसमें सोल्डरिंग कैसे होती है। तो इसमें अभी देखिए सोल्डरिंग, तो यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ये मुड़ी हुई है, मतलब यहाँ पे ये देखिए शॉर्ट है। यहाँ पे देखिए रेड वायर जो है वो पूरा खत्म हो चुका है, बस उसमें कुछ धागे से बचे हैं, जो धागा रहता है, बस इसी वजह से ये बज नहीं रही थी। जब हिलाते हैं तभी बजती थी। तो सबसे पहले यहीं से आपको कट कर देना, जैसे मैं कट कर रहा हूँ यहाँ से, बिल्कुल यहाँ से आपको कट कर देना है बस। तो देखिए, कट कर दी मैंने। इतनी वायर अपनी शॉर्ट हो चुकी थी, तो मैं इसको निकाल लेता हूँ सोल्डरिंग आयरन की मदद से। मैं सबसे पहले इसको निकालता हूँ। तो ये देखिए, निकल गई वायर। अब इसके बाद इस वायर को हटा देना, जो आगे की वायर है उसको लगाना है इसके अंदर। इससे फ्रेंड्स क्या होगा, थोड़ी सी वायर छोटी तो हो जाएगी, बट अगर आप इसी को दोबारा रिपेयर करोगे तो दोबारा बेकार खराब हो जाएगी। इसलिए उसको कभी रिपेयर मत करना, उसको हटा देना उतनी वायर जितनी आपकी खराब हो चुकी है। हाँ, अगर आपकी कुछ ज्यादा मतलब ऊपर से शॉर्ट है तो उसके लिए आपको दूसरी वायर लगानी पड़ेगी। तो देख लीजिए, यहाँ पे मैंने वायर्स को छील लिया है पहले। अब इसके बाद फ्रेंड्स, इसमें सोल्डरिंग करने से पहले इसकी जो पॉलिश है उसको हटाना पड़ेगा लाइटर की मदद से। तो यहाँ पे देखिए, मैं लाइटर की मदद से इसको जलाता हूँ वायर को, उसके बाद ही इसमें सोल्डरिंग होगी, नहीं तो सोल्डरिंग नहीं होगी इसमें। तो देख लीजिए, सबसे पहले इसको जला दिया और इसको थोड़ा सा साफ कर देना, जिससे कि इसमें सोल्डरिंग हो जाए। तो यहाँ पे देखिए, इसको मैंने अच्छे से साफ कर दिया। अब इसके बाद फ्रेंड्स, आपको इसको सोल्डरिंग पेस्ट लगाना है और इसमें आपको सोल्डरिंग वायर लगाना है। इसमें सोल्डरिंग हो जाएगी 100%, इसमें सोल्डरिंग हो जाएगी। आप लोग भी एक बार इसको ट्राई जरूर करके देखना, अगर आप लोग सोल्डरिंग नहीं कर पा रहे हैं इस वायर में, तो 100% इसमें सोल्डरिंग होगी। क्योंकि मैंने कई सारी ईयरफोन्स को, ईयरबड्स को और नेक बैंड्स को, कई सारी चीज़ों को मैंने रिपेयर किया, इसलिए मुझे पता है। हर एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ इसमें, इस वीडियो के माध्यम से। तो यहाँ पे देख लीजिए, अच्छे से मैंने यहाँ पे छील लिया और साफ भी कर दिया। इसमें फ्रेंड्स मेरे को काला काला आपको नहीं दिखना चाहिए वायर में, जब आप जलाते हो तो काला पड़ जाता है, बट उसको आप हाथों की मदद से, चाकू की मदद से साफ करोगे तो काला काला हट जाएगा वो। अगर वो हट गया तो समझ लो इसमें सोल्डरिंग हो जाएगी आपकी। तो यहाँ पे देख लीजिए, मैंने सोल्डरिंग के लिए यहाँ पे सोल्डरिंग आयरन को ले लिया। अब यहाँ पे देखिए, मैं सोल्डरिंग करता हूँ, देखिए कितनी आराम से इसमें सोल्डरिंग हो गई है। इसी तरीके से जो मतलब ईयरफोन्स के नेक बैंड के वायर होते हैं ना, इसी तरीके से इसमें सोल्डरिंग होती है
और कुछ नहीं फ्रेंड, देख लीजिए बिल्कुल आराम से इसमें सोल्डरिंग हो चुकी है। आप जिसके एक्स्ट्रा पार्ट उनको हटा दीजिए, क्योंकि ज़्यादा लंबे लंबे सोल्डरिंग है तो उतना सही नहीं रहेगा, तो उसको हटा दिया। अब इसके बाद फ्रेंड जो इसके 2 वायर मैंने जहाँ से निकाल लेते हैं ना नेक बैंड की शॉर्ट वाले वायर, उधर ही पे इन दोनों को सोल्डरिंग कर देनी है, रेड में और जो मतलब ग्रीन वाला ग्रीन में। इसी तरीके से आपको भी सोल्डरिंग करनी है जैसे मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं यहाँ पे थोड़ी वायर को तान लेता हूँ। ये देखिए हल्का सा ज़्यादा आ गया तो कम कर दिया। तो ये देखिए आराम से मैं इसमें सोल्डरिंग कर रहा हूँ। ये यहाँ पे जो सोल्डरिंग है वो आराम से आप कर लोगे। आप यहाँ पे कोई भी मोबाइल सोल्डरिंग ले सकते हो या नॉर्मल जो सोल्डरिंग आयरन आता है उसको भी ले सकते हो, दोनों से इसमें सोल्डरिंग हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे मैं नॉर्मल वाला लिए हूँ, कोई मोबाइल वाला नहीं लिए। यहाँ पे देख लीजिए 60 वाट का मेरा नॉर्मल वाला सोल्डरिंग आयरन है, उसका यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे कोई आपको दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इतने छोटे मतलब सोल्डरिंग नहीं है कि आप कर नहीं पाओ। इसमें आराम से इसको कर लोगे और बहुत ही कम मतलब ये बिल्कुल फ्री में ये आपका रिपेयर हो गया। आप लोकल मार्केट में जाओगे 50 से 100 रुपये ले लेगा और क्या पता वो रिपेयर ही ना करे, क्योंकि बहुत कम लोग हैं जो लोकल मार्केट में इसको रिपेयर करते हैं। इसलिए मैंने आपको बताया था कि खुद आप इसको रिपेयर कर सकते हो बड़े आराम से। बस सोल्डरिंग आयरन आपके घर में होना चाहिए बस, और बाकी कुछ नहीं। अगर नहीं है आपके घर में तो एक 25 वाट का 20 से 30 रुपए का आता है सोल्डरिंग आयरन, आप उसको ले भी सकते हो। अब यहाँ पे देखिए इस वायर को मैं यहाँ पे सुपर ग्लू की मदद से चिपका देता हूँ, जिससे कि ये जो वायर आप तने ना बिल्कुल भी। यहाँ पे देख लीजिए अच्छे से मैंने यहाँ पे चिपका दिया। जब मैंने अपने ये जो फ्रेंड को दी थी ना, तो उसने मुझे बहुत ज्यादा मतलब धन्यवाद बोला था, क्योंकि ये 3-4 दिन से वो मतलब दुकानों पे दिखा रहा था, रिपेयर नहीं हो रही थी, कोई रिपेयर नहीं कर रहा था, बट मैंने इसको रिपेयर कर दिया मात्र एक बस 10 से 20 मिनट में, और मैंने उसको दे दिए। और मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को भी इसको बता दूं, जिससे कि आप लोग भी पता कर ले, मतलब आप लोगों को भी पता चल जाए कि रिपेयर कैसे होती है इसकी साउंड प्रॉब्लम। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से बजने लगी है। मैं आपको यहाँ पे टेस्ट करा के दिखाता हूँ, कोई सॉन्ग लगाता हूँ कॉपीराइट। तो यहाँ पे देखिए देख सकते हैं, अभी यहाँ पे कॉपीराइट सॉन्ग लगा रहा हूँ। यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आपकी साउंड प्रॉब्लम की जगह मतलब साउंड प्रॉब्लम में अगर आपका स्पीकर खराब हो तो कैसे पता चलेगा, तो उसकी वीडियो में आगे जरूर लेके आऊंगा कि स्पीकर अगर आपका खराब है तो उसको कैसे आपको पता चलेगा और उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं स्पीकर को। तो अभी देखिए आप इसको इस गाने को सुनिए, कॉपीराइट सॉन्ग को। ये देखिए इसमें बिल्कुल आराम से इसमें आप जो आवाज़ है वो आ रही है। तो देख सकते हैं यहाँ पे आवाज़ आ रही है, आपको थोड़ी हल्की आवाज़ आ रही हो क्योंकि मैंने सामने इसको माइक के सामने नहीं रखा इस वजह से, बट आवाज़ इसमें से आने लगी है दोनों वाले माइक से। तो इसका मतलब जो रिपेयर ये 100% हो चुकी है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना।